الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبق نمبر 78 lesson number 78 اسماء ستة اور ان کا اعراب. آپ کو معلوم ہے کہ عربی زبان میں مادہ ہوتا ہے اور عموماً افعال تین حرفی یا ثلاثی ہوتے ہیں یا چار حرفی ہوتے ہیں جیسے رباعی کہتے ہیں، لیکن دو حرفی اسم بھی چھ ہیں عربی میں جن کی ظاہری صورت دیگر اسماء سے مختلف ہے، تو ان کا تیسرا حرف حذف کر دیا گیا ہے اور یہ چھ دو حرفی اسماء یہ ہیں: ابن، اخن، حمن، حنن، فمن، یفو اور زو. ابن کا مطلب ہے والد، اخن کا مطلب ہے بھائی، حمن کا مطلب ہے دیور، خسر یا سسرالی رشتہ دار، حنن کا مطلب ہے ناقابل ذکر چیز، آدمی. فمن منہ کو کہتے ہیں اور فم کو فو بھی کہتے ہیں. اور زو، زو جیسے ذو القربا ہے، زو کا مطلب ہے والا، والی یا صاحب. تو یہ تین طرح آتا ہے زو، زازی. یہ چھ دو حرفی اسما ہے: ابن، اخن، حمن، حنن، فمن، یفو اور زو. تو یہ جب مضاف ہوتے ہیں تو خفیف ہو کر تنوین کا نون کھو دیتے ہیں. اب ذرا، اور یہ جو ہے کبھی مرکب اضافی میں اسما کے ساتھ اور کبھی ضمیر کے ساتھ مضاف کی صورت میں بھی آتے ہیں. ذرا کچھ مثالوں پہ ہم غور کرتے ہیں. ابو خالدین، ابو خالدین، خالد کا باپ. اخو خالدین، دیکھیے مرکب اضافی ہے، اخو مضاف ہے، خالدین مضاف ہے، خالد کا بھائی. حمو خالدہ، خالد کا سسر یا خالد کا دیور جیٹھ. فو خالدین، خالد کا منہ. ذو علم، ذو علم، ذو مضاف ہے، علم مضاف ہے، مجرور ہے. علم، علم دیکھیے دو زیر ہیں، علم والا. ابو ہو اس کا باپ، ابو مضاف ہے، ہو مجرور ہے، مضاف ہے. اخو ہا اس عورت کا بھائی، اخو ہا. ہا دیکھیے یہ تانیث ہے، ضمیر مؤنث ہے، اس لیے ہم نے ترجمہ کیا ہے اس عورت کا بھائی. ہمو ہن ان عورتوں کا دیور، ہمو ہن یا ان عورتوں کا سسر. ہمو سسر کو کہتے ہن، ہن جو ہے یہ ضمیر، ضمیر غائب ہے، مؤنث جمع. ہنو ہا اس عورت کی بری چیز، ابو ہا اس عورت کا باپ. اب یہی چیز دیکھیے آپ مختلف حالتوں میں کیسے ہوتی ہے، ذرا اس کو غور کرتے ہیں. ابن، ابن مرکب اضافی میں اس کی تین حالتیں ہوتی ہیں. چلیے، ابو بکر مرکب اضافی ہے، ابو مضاف ہے، بکرین مضاف الیہ ہے. حالت رفع میں یہ ابو بکرین ہو جائے گا، اور حالت نصب میں ابا بکرین، حالت جر میں ابی بکرین. تو اب کے تین اعراب آپ کے ذہن میں ہیں: ابو بکرین، ابا بکرین، ابی بکرین. اور اسی طرح اخ کے تین اعراب دیکھ لیجئے: اخو زیدین، اخا زیدین، اخی زیدین، زید کا بھائی، اخا زیدین. اسی طرح ہمو خالدہ، ہما خالدہ، ہمی خالدہ، ہمو ہما ہمی. تو او آ ای، یہ تین حالتیں ہوتی ہیں اس کی. تو اسی طرح فم، فم حمید، حمید کا منہ، فما حمید، فمی حمید. یعنی رفع کی حالت میں فم حمیدین، نصب کی حالت میں فما حمیدین، اور جر کی حالت میں فمی حمیدین. اور فم کو فو بھی کہتے ہیں، اس لیے فو حمیدین، فا حمیدین، فی حمیدین. یعنی حمید کا منہ، حمید کا منہ. اب زو کو دیکھ لیجئے: زو علمین، زا علمین، زی علمین. رفع کی حالت میں زو علمین، نصب کی حالت میں زا علمین، اور مجرور حالت میں زی علمین.
اب آتے ہیں ہم مسنہ کی طرف. اب کا مسنہ ہے اباوان. اب کا مطلب ہے باپ. اباوان کا مطلب ہے دو باپ، دو والد، یعنی ایک سگا باپ ایک سوتیلا باپ، یا ایک وہ جس نے پال لیا ہے یا گود لے لیا ہے جو پرورش کر رہا ہے، یا پھر چچا کے لیے بھی یہ لفظ اباوانی، دادا کے لیے بھی لفظ استعمال ہوتا ہے اباوانی. اب کا مسنہ ہے اباوانی، لیکن حالت نصب میں اور حالت جر میں یہ ابوین میں بدل جائے گا، اباوانی ابوینی ابوینی. اسی طرح اخن کا مسنہ ہے اخوان، اخوان. غلطی نہ کیجئے، یہ مسنہ ہے اخ کا، اور اس کی حالت جر اور نصب میں صورت ہوگی اخوینی اخوینی، اخوانی اخوینی اخوینی. ایک میں بات یہاں بتانا چاہتا ہوں، اخ کی جمع ہے اخوان، اخوان اخوان جمع ہے، لوگ اخوان کہتے ہیں. الاخوان المسلمین، الاخوان المسلمین، الاخوان الاخوان المسلمون، الاخوان اخوان ہے زیر کے ساتھ، اس کا مطلب ہے جمع، مسلمان بھائی. اور اخوان اور چیز ہے، اخوان کا مطلب ہے دو بھائی، اخوانی اخوینی اخوینی. اسی طرح زو، زو کا مطلب ہے والا، اگر دو ہوں تو ہم کہیں گے زوانی، اور حالت نصب اور جر میں زوینی زوینی ہو جائے گا، زوانی زوینی زوینی. اور ذات، زو کی تانیث ہے ذاتن، اور اس کا مسنہ ہے زواتانی زواتینی زواتینی، زوانی زوینی زوینی، زواتانی زواتینی زواتینی، زواتانی زواتینی زواتینی. اب ذرا دیکھیے، اب کی جمع آبا ہے، مسنہ ابوان ہے، مضاف میں خفیف ہو کر یہ ابوا ہو جاتا ہے، اور حالت نصب جر میں ابوین اور خفیف ہو کر ابوی، جیسے آپ کہتے ہیں ابوا زیدن، زید کے دو باپ، من ابوی زیدن، زید کے دو والدین سے. اخن کی جمع اخوان ہے اور مسنہ اخوان ہے، اخوان اور اخوانی، اخوان اور اخوانی، ایک جمع ہے ایک مسنہ ہے، غلطی نہ کیجئے، توجہ سے غور فرمائیے. زو اس میں ظاہر کے ساتھ مل کر مضاف اور مرکب اضافی میں آتا ہے، اور زو ضمیر کے ساتھ مضاف نہیں ہوتا. اب دیکھیے، زو کی جمع زوون ہے، اور اس کا مسنہ زوانی ہے، اور حالت جر اور نصب میں زوینی ہو جاتا ہے، پہلے بتا چکے ہیں. دیکھیے اب اس کی، زوو مالین، زوو مالین مال رکھنے والے، من زوی مالین مان والوں میں سے، اور زوو کیا ہے، جمع ہے والے، اور زوا مالین دو مال رکھنے والے، من زوی مالین، زوو زوی، زوا زوی، زوو مالین زوی مالین، زوین اور زوا اور زوی، ایک جمع ہے اور ایک مسنہ ہے. زو کا مسنہ زو کا مؤنث ذات ان ہے، مسنہ جو ہے ذات کا مسنہ زواتانی ہے، اور حالت نصب و جر میں زواتین ہو جاتا ہے، اور مضاف میں حسب قاعدہ نون ساقط ہو جاتا ہے. جیسے زواتا جمالین، دو حسن والیاں، اور جو ہے جر میں زواتی جمالین، دو حسن والیاں. جیسے قرآن میں ہے، دیکھیے، زواتا افنان، دو ہری بھری ڈالیوں والے باغ، زواتا افنانن. تو یہ مرکب اضافی ہے، افنانن مضاف الیہ ہے، مجرور ہے، اور زواتانی میں سے نون خفیف ہو کر محسوف ہو گیا ہے، زواتا رہ گیا ہے، زوات کا مسنہ ہے زواتا افنانن. اب نوٹ کیجئے کہ زو کی جمع اولو اور اولی بھی آتی ہے، زو کا مؤنث ذات ہے اور اس کی جمع زوات ہے، اور اولاد بھی جمع آتی ہے، جیسے قرآن میں ہے وَأُولَاتُ الْأَحْمَالِ، یعنی حمل رکھنے والی حاملہ عورتوں کی عدت، عدت طلاق وضع حمل ہے، ڈیلیوری تک ان کی عدت باقی رہتی ہے، ڈیلیوری کے دن تک.
और व उलिल अम्र मिनकुम, कुरान में है अतीउल्लाह व अतीउर रसूल व उलिल अम्र मिनकुम, अल्लाह की इताअत करो, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत करो, और तुम्हारे अंदर मुसलमानों के अंदर जो उलुल अम्र हैं तो अम्र वाले हैं। उलुल अम्र का मतलब है अम्र वाले, तो उली उलू जाके यहाँ नस्बी हालत है ना, अती उलुल अम्र के बजाय उली हो गया नस्बी हालत में, और ये जमा है ये, और ये जू की जमा ज़ात भी आती है और उलू और उली भी आती है, ये आपके जहन में होना चाहिए। तो अब ये मुसन्ना की सूरतें पहले हम बता चुके हैं, दोबारा ज़रा देख लीजिए, अखावानी अखावैनी अखावैनी, अबावानी अबावैनी अबावैनी, ज़वानी ज़वैनी ज़वैनी, ज़वातानी ज़वातैनी ज़वातैनी, और फ़म का मुसन्ना है, फ़म का मतलब है मुँह, फ़मानी दो मुँह, और फ़मानी फ़मैनी फ़मैनी। अस्माए सित्ता में से तीन इस्म अबुन अखुन और फ़मुन अगर ज़मीर वाहिद मुतकल्लिम की तरफ मुसाफ हो जाएँ तो तीनों हालतों में उनकी एक ही सूरत रहती है, और ये है अब जैसे देखिए आप, अबी मेरा बाप, अखी मेरा भाई, फ़मी मेरा मुँह, तो अब तीनों हालतें हैं, अभी अभी अभी, अखी अखी अखी, फ़मी फ़मी फ़मी, रफ़ा हो नसब हो या जर हो, तीनों सूरतों में ये अभी ही, जैसे आप यहाँ तीन मिसालें देखिए, जा आ अभी, मेरे वालिद आ गए, जा आ अभी, यहाँ अभी जो है हालत रफ़ा में है क्योंकि जा आ फ़ेल है, फ़ेल माजी है, और अभी इसमें फ़ाइल है। रई तू अभी, रई तू मैंने देखा अपने वालिद को, तो रई तू में तू जो है यहाँ फ़ाइल है, मैंने देखा, किसने देखा, मैंने, रई तू मैंने देखा, और अभी मैंने अपने वालिद को देखा, तो यहाँ अभी इसमें मंसूब है और हालत नसब में है, मफूल भी है। और मरर तू भी अभी, मैं अपने वालिद के साथ गुजरा, तो यहाँ अभी से पहले बी हरफ जर है इसलिए ये मजरूर है, और मरर तू भी अभी, मैं गुज़रा अपने वालिद के साथ, तो अभी तीनों हालतों में अभी ही रहता है, मरफू हो या मंसूब हो या मजरूर हो, अभी अभी अभी। और इस यही मामला अखी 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 का है, और यही मामला फ़मी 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 का है या मुतकल्लिम के साथ। अब आ जाइए, फ़म यफू का मतलब है मुँह, और फ़म की जमा जो है और फू की जमा अफवाह है, मुँह अफवाह। उर्दू में अफवाह के मानी कुछ और हैं, अरबी ज़बान में और कुरान में अफवाह के मानी कुछ और हैं। जैसे कुरान में है, युरीदून लियुत्फिउ नूर अल्लाही बी अफवाहिहिम, युरीदून लियुत्फिउ नूर अल्लाही, व अल्लाह के नूर को बुझाना चाहते हैं अपने मुँह की फूकों से, अफवाह। तो इसका मुसन्ना फ़मानी है, और हालत नसब व जर में ये फ़मैन हो जाता है, फ़म की मीम गिराई जा सकती है। अब देखिए, फ़मु ज़ैदिन या फू ज़ैदिन, और हालत जर में मिन फ़मी ज़ैदिन या मिन फ़ी ज़ैदिन, ज़ैद के मुँह से, इसलिए अरबी में कहते हैं क़ल्बुल अहमक़ी फ़ी फ़ी ही, के अहमक का दिल जो है उसके मुँह में होता है, या क़ल्बुल अहमक़ी फ़ी फ़मी ही, अहमक यानी फ़ी फ़ी ही फ़ी फ़मी ही, और हालत नसब में फ़मा ज़ैदिन, फ़मा ज़ैदिन, ज़ैद का जो है ज़ैद, और फ़ा ज़ैदिन, फ़मा ज़ैदिन। अब आ जाइए, कुछ कुरानी मिसालें देख लेते हैं अस्माए सित्ता की, यह हदीस में जाते हैं, अंत व मालू खली अभी की मशहूर हदीस है, तुम और तुम्हारा माल दोनों तुम्हारे वालिद के लिए, अंत व मालू का, तुम भी और तुम्हारा माल भी, ली अबीक वो तुम्हारे वालिद के लिए, तो यहाँ ली अबीक मजरूर है, अबीक अबू जाके यहाँ अबी हो गया। देखिए, फ़अल्कूहु अला वजही अबी में अबी जो है यहाँ अब मजरूर है मुज़ाफ़ इलैह की वजह से, फ़अल्कूहु ये कमीज़ ले जाओ और मेरे वालिद के मुँह पर डाल दो, व अखूहु अहब्बु इला अबीना मिन्ना,
और हमारा उसका भाई हमारे वालिद के नज़दीक, उसका भाई यानी वो हमारे वालिद के नज़दीक हमसे ज़्यादा महबूब है। तो यहाँ अबीना, इला के बाद अबूना के बजाय मजरूर हालत अबीना है। कालू या अबाना, या चूँकि हरफ निदा है और अबाना इसमें मुनादा है इसलिए मनसूब है। अबूना के बजाय अबाना, ऐ हमारे अब्बा जान, मालक ला तमन्ना अला यूसुफ, क्या मसला है, क्या बात है आपके साथ कि यूसुफ़ के मामले में आप हम पर एतबार नहीं करते, भरोसा नहीं करते। इन्ना लहू अबन शैखन कबीरन, इन्ना लहू अबन, तो इन्ना की वजह से आप देख रहे हैं अबा हो गया यानी अबन हो गया, शैखन कबीरन उनके एक बूढ़े वालिद हैं। इसी तरह आप देखते हैं सूरतुल कहफ में वकान अबू हुमा सालिहा, अबू हुमा सालिहुन, अबू हुमा मुब्तदा है, सालिहुन उसकी खबर है, लेकिन काना की वजह से यहाँ खबर मंसूब हो गई है। कान अबू हुमा सालिहन, अबू हुमा में अबू मरफू है मुब्तदा है। यूसुफ़ सूरह यूसुफ़ में कमा अतम महा अला अबा वईका अला की वजह से अबावानी अबावईनी में बदल गया है, फिर नून भी गिर गई है मुजाफ की वजह से, अबावानी अबावईनी में बदल गया, अबावईनी और अबावई हो गया था अबावई का, कि जिस तरह अल्लाह ने अपनी नेमत तमाम की तुम्हारे दो बुज़र्गों पर। अबावई से मुराद यहाँ हज़रत इब्राहिम और हज़रत इसहाक़ है। वरफ़ा अबावई अलल अर्शी, तो ये 12 भाइयों ने मिस्र पहुंचने के बाद जब हज़रत यूसुफ़ के दरबार पे आए और वहाँ हज़रत याकूब और उनकी बीवी दोनों भी आ गए, तो इन्होंने उनको तख्त पर बिठा लिया। रफ़ा, हज़रत यूसुफ़ ने बिठा लिया, रफ़ा ऊपर बिठा लिया अर्श पर, अबावईही यानी अबावईही। तो यहाँ देख रहे हैं आप अबावईही, तो यहाँ अबावईही मुसन्ना है और यहाँ मुराद है हज़रत यूसुफ़ के वालिद और वालदा। और सूरत अलकाफ में है वामल ग़ुलाम फ़कान अबावाहु मुमीनैनि, तो जहाँ तक बच्चे का ताल्लुक़ है उनके दोनों यानी बाप यानी या बाप और वालदा और अबावाहु दोनों मुमीनैन, मुसन्ना मुमीनैन इस्तेमाल हुआ। देखिए मोमिनान के बजाय काना की वजह से मोमिनान मोमिनैन हो गया और अबावाहु ये अपनी मरफू हालत पे मौजूद है। अब ज़रा ज़ात तक के जो है मुख्तलिफ़ इस्तेमालात हैं अरबी ज़बान में, ज़रा उसको भी देख लीजिए, ज़हन नशीन कर लीजिए। ज़ात यौमिन ये मुहावरा है, ज़ात यौमिन एक दिन, ये मुरक्कब इज़ाफ़ी की शक्ल में आता है ज़ात यौमिन, और ज़ात लैलतिन एक रात ऐसा हुआ, एक दिन ऐसा हुआ, एक दिन का वाक़िया है, एक रात का वाक़िया है, तो इसमें ज़ात यौमिन ज़ात लैलतिन। ज़ातुल यमीन दाएं जानिब, ज़ातुल शिमाल बाएं जानिब, असलिहु ज़ात बैनिकुम तुम लोग अपने बाहमी अहवाल को दुरुस्त रखो, ज़वुल अरहामी यानी रिश्तेदार अक्रबार रहम के रिश्तेदार, ज़वई अदलिम मिनकुम ज़वई मुसन्ना है अदल मिनकुम तुम में से यानी मुसलमानों में से, मुनसिफ मिजाज आदिल नेक आदिल लोग, ज़वई दो लोग गवाह के लिए ले लो, ज़वई अदल मिनकुम ज़वई दो अदल वाले, ज़वई अदल मुरक्कब इज़ाफ़ी है, ज़वई अदल ज़वानी से ज़वईनी हुआ, फिर ज़वईनी का नून गिर गया, ज़वई अदलिन हो गया, मुजाफ खफीफ हो गया। अदलिन मुरक्कब इज़ाफ़ी में मुजाफिले है मजरूर है, तुम में से यानी तुम मुसलमानों में से। अब आ जाइए ज़ू की कुछ मिसालों को देखते हैं। पहले मैं बता चुका हूँ ज़ू तीन हालतों में आता है, ज़ू ज़ा ज़ी ज़ू ज़ा ज़ी, जैसे आप देखिए वल्लाहु ज़ुल फ़ज़्लिल अज़ीम, अल्लाह जो है अज़ीम फ़ज़ल वाला है, ज़ुल फ़ज़्लिल अज़ीम है, तो यहाँ ज़ू ख़बर है इसलिए मरफू है, अल्लाह मुब्तदा है, ज़ू ज़ुल फ़ज़्ली ये ख़बर है, फ़ज़ल वाला है।
अब इसके बाद दूसरी मिसाल देखिए सूरह अनाम की, वजा कुल तुम फादिलो, जब तुम बात करो तो अदल के साथ करो, वलव काना जा कुर्बा। अब यहाँ काना जा कुर्बा, जू कुर्बा नहीं है, जा कुर्बा, चाहे वो रिश्तेदार ही क्यों ना हो। काना की खबर है यहाँ मनसूब है, काना, काना जा कुर्बा, वलव काना जा कुर्बा, वलव काना हुम जा कुर्बा। तो अब आदमी क्या करता है, चचा का मामला है तो डंडी मारता है, वालिद का मामला है डंडी मारता है, वालदा का मामला है ये कहता नहीं, अब्बा आप नाइंसाफ़ी कर रहे हैं, अब अब्बा बेटी का हिस्सा दीजिए, अम्मी का हिस्सा दीजिए, भाई जान आप ये गलत कर रहे हैं। तो अदल, जब बात करो तो अदल की करो, चाहे मामला रिश्तेदार का ही क्यों ना हो। यानी इंसाफ के मामले में रिश्तेदारी काम नहीं आती। देखिए कुरान मजीद की कितनी आला तालीमात है, वैसा कुल थम गुफ्तगु अदल पर मबनी हो, अदल पर मुश्तमिल हो, चाहे मामला रिश्तेदारों का क्यों ना हो। तो यहाँ पर ज़ा कुर्बा इस्तेमाल हुआ है, ज़ू कुर्बा इस्तेमाल नहीं हुआ। अभी आ जाइए सूरह निसा की आयत पे, वबिल वालिदैनि एहसाना, और वालिदैन के साथ हुस्न सलूक करो, वबी ज़िल कुर्बा, यहाँ बी इस्तेमाल हुआ है हरफ़ जर, इसलिए ज़ू जाके यहाँ ज़ी हो गया, ज़ी, ذل قربا, بذل قربا, وبالوالدين احسانا وبذل قربا। तो ये तीन मिसालें हमने आपको कुरान मजीद से दी, जिसमें ذل قربا का भी इस्तेमाल हुआ, ذل قربا का भी हुआ, ذل قربا का भी हुआ। ज़ू का मतलब है वाला, यानी रिश्ते वाले, रिश्ते वाले, और ये अपनी हालतें ज़ूज़ा ज़ी में बदलता है। अब ज़वान की मिसालें देखिए, यहकुमु बिही ज़वा अदल मिनकुम, और फैसला करेंगे तुम में से दो आदिल आदमी, ज़वानी अदलिम मिनकुम, और वशीदू ज़वई अदलिम मिनकुम, गवाह बना लो अपने में से दो आदिल गवाहों को। तो पहले में ज़वा मरफू है, और ज़वई वशीदू ज़वई अदलिम मिनकुम में ये मनसूब है, ज़वई नी से ज़वई हो गया ये। अब आ जाइए ज़वात तई, ज़वात तई, तो वबद्दलना हम बि जन्नतैहिम जन्नतैनि ज़वातै उकुलिन खम्तिन। तो सूरह सबा में, वहाँ सबा के बारे में बताया गया कि पहले उनको अल्लाह ने दो बाग दिए थे, और जब उन्होंने नाशुक्री का रवैया अख्तियार किया तो दो अच्छे बागों के बजाय उनको दो जो है ख़राब बाग दे दिए, कड़वे कसीले फल वाले बाग दे दिए। तो ज़वातई उखुलिन खमतिन, उसका जायका बड़ा कड़वा था। तो यहाँ ज़वातई में ज़वातानी, जन्नतैन है ना, दो बाग हैं, तो ज़वातानी से मंसूब होकर ज़वातईनी हुआ, फिर ज़वातईनी मुजाफ बनकर खफीफ हुआ, नून खो बैठा और ज़वातई हो गया। ये हुन हनुन भी ये छठा हर्फ है, ये किसी नाकाबिले जिक्र चीज़ को कहते हैं, या निदा की सूरत में किसी आदमी या शख्स के लिए इस्तेमाल होता है, या हनु अकबिल, या ए शख्स इधर देख। तो यहाँ ये अस्माए सित्ता का हमारा सबक ख़त्म होता है, और हम यहाँ आपको बता दें कि ये अस्माए सित्ता छः हैं, अबुन अखुन और फमुन, ज़ू और हनु। ये छः अस्माए सित्ता हैं, दो हरफी हैं, इनके एराब थोड़े से मुख्तलिफ हैं और आम कायदों से ये मुख्तलिफ हैं, इनको इसलिए अलग सबक की सूरत में पढ़ाया जाता है।